सुप्रभात बच्चों, मेरा नाम पायल अग्रवाल है। मैं हूँ आपकी हिंदी की अध्यापिका। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ 2 कविता बया हमारी चिड़िया रानी। बया क्या होती है? एक चिड़िया होती है जो अपना घोंसला बनाती है, बहुत मेहनत करती है। चलिए आइए पढ़ते हैं इस कविता को। पाठ 2 बया हमारी चिड़िया रानी। प्रस्तुत कविता में एक ऐसी चिड़िया का वर्णन किया गया है जो बड़ी मेहनत से अपना घोंसला बनाती है और उसका घोंसला बहुत ही सुंदर होता है। आइए पढ़ते हैं ऐसी ही चिड़िया की कविता। बया हमारी चिड़िया रानी। क्या है ये? बया है, चिड़िया है। बया हमारी चिड़िया रानी तिनके लाकर महल बनाती। तिनके तिनके इकट्ठे करती है अपना घर, अपना घोंसला, अपना महल बनाने के लिए। बया हमारी चिड़िया रानी तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डालों पर लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती। जब वो ऊंची डाल पर अपना घोंसला लटका देती है घोंसले को, तो खेतों से क्या लेकर आती है? वो दाना लेकर आती है। नदियों से भर लाती पानी। पानी कहाँ मिलेगा चिड़िया को? नदी से मिलेगा। तुझको दूर न जाने देंगे। बच्चे क्या कह रहे हैं? तुझको हम दूर नहीं जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे। तुझे हम बाहर जाके दाना बहुत दूर नहीं लाने देंगे कि तू दूर जाके दाना लेकर आ जाए। हम क्या करेंगे? हम दाना यहीं पे फैला देंगे और हौज में भर देंगे पानी। मतलब कि और हौज में भर देंगे हम। हौज में क्या करेंगे? बहुत दूर नहीं जाने देंगे, मतलब पानी और दाना उसके लिए वहीं रख देंगे। मीठा मीठा ठंडा पानी, हौज में पानी भर देंगे, दूर नहीं जाने देंगे। यहीं हम तेरे लिए दाने लगा देंगे ताकि तुझे बहुत दूर ना जाना पड़े, और यहीं पे हम पानी में भी भर देंगे हौज में। फिर अंडे सेएंगे तू जब तू अंडे देगी, निकलेंगे नन्हे बच्चे तब। जब तू अंडे देगी तब उसमें से क्या निकलेंगे? प्यारे प्यारे से छोटे छोटे से बच्चे निकलेंगे। हम आकर बारी बारी से कर लेंगे उनकी निगरानी। जब तू बच्चे देगी तो हम उसकी क्या करेंगे? निगरानी करेंगे कि तेरे बच्चे कहीं इधर उधर तो नहीं चले गए हैं, कोई किसी ने उसको नुकसान तो नहीं पहुंचा दिया। तो हम बारी बारी से आएंगे और उनकी निगरानी करेंगे, मतलब कि उनकी रक्षा करेंगे। फिर जब उनके पर निकलेंगे, जब उनके पर निकल जाएंगे, जब वो थोड़े से बड़े हो जाएंगे, उड़ जाएंगे, बया बनेंगे। जब वो उड़ जाएंगे, तुम्हारे जैसे बन जाएंगे, हम तब तेरे पास रहेंगे। हम जब भी तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। जब तेरे बच्चे उड़ के चले जाएंगे फिर तू तब भी मत रोना, क्योंकि हम तेरे पास रहेंगे। तो ये बच्ची जो है बया चिड़िया से कह रही है कि हम तुझे दूर नहीं जाने देंगे, हम तेरा पानी, तेरे दाने यहीं पे भर देंगे, और जब तेरे अंडे देगी तब तेरे बच्चे निकलेंगे, तब हम उसकी निगरानी भी कर लेंगे, और जब वो बड़े होके उड़ जाएंगे तब तू उदास मत होना, क्योंकि हम तेरे पास रहेंगे। चलिए बच्चों, तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? कि इस कविता से हमें सबसे प्रेम करने और मेहनत करने की सीख मिलती है, क्योंकि बहुत मेहनत से चिड़िया रानी अपना घोंसला बनाती है। चलिए बच्चों, करते हैं अभ्यास। सही विकल्प पर सही का निशान लगाएंगे। बया अपना घोंसला बनाती है कहां पर? तिनकों से बनाती है। बया अपने घोंसले को लटकाती है पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर। बच्चे कहाँ पानी भरने को कह रहे हैं? हौज में। बया के बच्चे होंगे बया जैसे होंगे। चलिए बच्चों, आगे बढ़ते हैं, पंक्तियां पूरी करते हैं बच्चों। तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डालों पर लटकाती। ऊंची डालों पर लटकाती, लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। नदियों से नदियों से भर लाती पानी, लाती पानी।
फिर जब उनके पर निकलेंगे, उड़ जाएंगे, बया बनेंगे। उड़ जाएंगे, उड़ जाएंगे, क्या बनेंगे? बया बनेंगे। उड़ जाएंगे, बया बनेंगे। हम तब तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। तू मत रोना चिड़िया, चिड़िया रानी। ठीक है बच्चों, चलिए प्रश्न उत्तर है, ये व्याकरण है, आपको खुद से करनी है। आशा करती हूँ बच्चों ये कविता आपको समझ में आई होगी कि चिड़िया कितना मेहनत से अपना घोंसला बनाती है। अब मैं मिलूंगी आपसे अगली कक्षा में, जब तक के लिए आप खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।